आस्ट्रेलिया अधिकारिक दोर पर आस्ट्रेलियाई राष्ट्रमंडल कामनवेल्थ ओफ आस्ट्रेलिया दक्षिनी गोलार्ध में स्थित एक देश है। प्रशान्त महासागर और हिंद महासागर से घिरा यह देश विश्व का सबसे छोटा महादवीप और सबसे बड़ादवीप है। दुनिया की सबसे बड़ी बार, सबसे बड़ी मुंगा चक्टान आस्ट्रेलिया में है। इनसान से ज़्यादा तो यहां भेड पाए जाते है यह विशैले सर्पों और मकडियों का भी घर है। ऐसी ही कई रोचक जानकारिया हम इस वीडियों में बताने जा रहे हैं। आस्ट्रेलिया शब्द की उत्पत्ती लेटिन शब्द आस्ट्रेलेज से हुई है जिसका अर्थ है दक्षेनी साउथर्न। आस्ट्रेलिया एक मात्र ऐसा स्थान है जो एक साथ एक महाद्वीब, द्वीब और राष्ट्र है। आस्ट्रेलिया दुनिया का सबसे छोटा महाद्वीब है और सबसे बड़ा द्वीब है। औस्ट्रेलिया का दो तिहाई हिस्सा पठारी है, जिसे Western पठार कहा जाता है, यहाँ अत्यंत कम वर्षा होती है, अल्पवरिष्टी के कारण यह हिस्सा मरूभूमी बन गया है, औस्ट्रेलिया का पूर्वी हिस्सा के पियार्ग से तस्मानिया द्वीप तक उच्छ भूमी क श्रिंखला से धका है जो ग्रेट डिविजनिंग रेंज के नाम से जाना जाता है आस्ट्रेलिया आने वाले पहले यूरोपियन डच यात्री विलियम जैन सजून थे जिसने सन 1606 में आस्ट्रेलिया की धर्ती पर कदम रखा था उसके बाद से यूरोपिय यात्री लगातार यहां आते रहे वे इसे नई हॉलेंड कहा करते थे 1770 में ब्रिटिश समुद्री यात्री जेम्स कुक ने आस्ट्रेलिया आये और आस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर ब्रिटिश उपनिवेश निर्मान का संपूर्म विवरन लेकर वापस लोटे आस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स में एक जगह जमीन के नीच कोईले की आग पिछले 5500 सालों से जल रही है क्षेत्रफल की दृष्टी से आस्ट्रेलिया विश्व का छेवा सबसे बड़ा देश है इसका क्षेत्रफल 2.9 मिलियन वर्ग मील है लंदन से मासको के बीच जितनी दूरी है आस्ट्रेलिया क्षेत्रफल में उतना बड़ा है क्षेत्रफल की दृष्टी से आस्ट्रेलिया बहुत बढ़ा है लेकिन यहां की जनसंख्या मातर 22.6 मिलियन है आस्ट्रेलिया की सबसे अमीर महिला गिना रिनहार्ट है जो हर सेकंड में 598 डॉलर कमाती है आस्ट्रेलिया में हर सपताह 70 परेटक अपने वीसा को बढ़ा लेते है आस्ट्रेलिया दूसरा ऐसा देश है जिसने महिलाओं को वोट देने की इजाजत दी पहला न्यू जी लैंड था 1856 में आस्ट्रेलिया के शासक ने 8 घंटे प्रती दिन काम करने का नियम बनाया जो बाद में पुरे विश्व में लागू हो गया था विश्व का सबसे पुराना जीवाश्म जो की 3.4 बिलियन वर्ष पुराना है आस्ट्रेलिया में पाया गया